हेलो गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। ये देखो मॉर्निंग में क्या होता है। ये है चुन्नू। ये देखो ये सब मस्ती में क्या क्या करते हैं इधर। ये है मिस्टर, व्हाट इज़ योर नेम, व्हाट इज़ योर नेम, सो क्यूट। गुड मॉर्निंग बोलो व्यूअर्स को, गुड मॉर्निंग विवेश, से गुड मॉर्निंग। And she is most pretty lady parrot. She like to live in her cage. Her cage is open all the time. Whenever she wish, she get inside. Oh, so cute. And it is here new one friend. Hello, say hello. Hello friends. Good morning. Say good morning. Say good morning. Uh, they all are waiting here for food. They have eaten. Now the entertaining time. और ये जनाब यहाँ पर दीवार खा रहे हैं, ये पिक कर रहे हैं कुछ। ये बहुत नोटी हैं। एक्चुअली शी इज़ फीमेल पिजियन ना, और ये बहुत नोटी है। ये हाथ में नहीं आती है, बहुत परेशान करती है। जब खासकर इसको रात को बंद करना होता है बेड के टाइम पर, तो ये बिल्कुल हाथ में नहीं आती है। ये देखो अभी भी भाग रही है कैमरे से। ये बहुत क्यूट है। इलास्का, हेलो, से हेलो, हेलो, हेलो व्यूवर्स, गुड मॉर्निंग। कुछ कहना चाहोगे आप अपने व्यूवर्स से, कह दो। ओके, तो इनका मॉर्निंग का टाइम है। मॉर्निंग में सब ऐसे ही इधर उधर होते हैं। ये अपनी मर्ज़ी से अब निकल कर आ गई। ये देखो, ये देखो, अब इसको मार कर भगाएगी। तो वो पहले ही हट गया, उसको पता चल गया कि ये मुझे मारने वाली है। इससे पहले मैं खुद ही हट जाता हूँ। तो ये मेरे ब्यूटीफुल फ्रेंड्स हैं जो मेरे साथ मेरे रूम पर रहते हैं। ये देखो ऐसे भागते हैं ना ये कैमरे से। वो वापस चली गई। बस वो ऐसे चेक करती फिरती है कि क्या हो रहा है बाहर आउटसाइड की दुनिया में ना।